हाँ जी बेटा, हुण करदे आं आपां नैक्सट 15 सम एक्सरसाइज 6.5 दा ही। इन एन इक्विलेटरल ट्रायंगल ए बी सी, डी इज़ अ पॉइंट ऑन द साइड बी सी सच दैट बी डी जिहड़ा आ, इस तरह आपां कि इक्विलेटरल ट्रायंगल आपां नूं दित्ती हुई है ए बी सी, कि जिहड़ा डी पॉइंट आ ओह बी सी साइड ते आ, ते ओह पॉइंट आपां इस तरह लाणा कि जिहड़ा बी डी आ ओह 1/3 होवे किहदा बी सी दा। ये भी चीज़ आपां नूं गिवन है। प्रूव आपां ने करना है कि 9AD² इक्वल किहदे होवे 7AB² दे, राइट। सो सब तो पहला तो जिहड़ी चीज़ गिवन आ सानूं एक इक्विलेटरल ट्रीएंगल गिवन है। इक्विलेटरल दैट मीन जिहड़ियां तीनों साइड्स की लेंथ की होवे इक्वल, राइट। लाइक आपां ए बी ते सी नूं मान लैंदे आ। हुण उन्होंने सानूं की कहा है कि डी पॉइंट आ किहड़ी साइड ते बी सी ते। हुण डी पॉइंट आपां बी सी ते लै लैंदे, इत्थे पॉइंट लै लैंदे आ, क्योंकि उन्होंने कहा है कि जिहड़ा डी इस तरह पॉइंट है कि जिहड़ा बी डी आ ओह 1/3 आ किहदा बी सी दा, क्योंकि आपां नूं नेड़े जिहे डिस्टेंस ते पॉइंट जिहड़ा लैणा पऊगा। ते हुण अगर असीं पॉइंट हैगा तो दैट मीनस इहनूं असीं जॉइन वी करांगे। जदों आपां इहनूं जॉइन कर देंगे तो यह बन गया साडे कोल ए डी, ठीक है। तो प्रूव आपां ने करना वा 9AD² इक्वल टू 7AB² हुण प्रूफ दे विच सानूं स्केयर चाहिए ए डी का भी ए बी का भी, है ना। तो स्केयर तो पाइथागोरस थ्योरम नाल ही आपां लैंदे आ, तो उहदे वास्ते सानूं की चाहिए 90° दा एंगल। सो 90° दा एंगल ड्रॉ करन लई आपां की करदे आ, कंसट्रक्ट कर दिंदे आ मीडियन, इत्थे एक ड्रॉ कर लैंदे आ, दैट इज़ उहनूं नाम दे दिंदे आ आपां ई, ठीक है, ताकि आपां पाइथागोरस थ्योरम अपलाई कर सकीए। सो हुण फस्ट ऑफ ऑल जो जो भी गिवन आ, एन इक्विलेटरल ट्रीएंगल किहड़ा ए बी सी, राइट, जिहदे विच आपां नूं गिवन आ कि बी डी जिहड़ा आ ओह 1/3 आ किहदा बी सी दा, ਇਹ ਚੀਜ਼ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਗਿਵਨ ਹੈ। ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਇਕੁਲੇਟਰਲ ਹੈ, ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਸਾਰੀਆਂ ਸਾਈਡਸ ਇਕੁਅਲ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਚਲੋ ਸਾਰੀਆਂ ਸਾਈਡਸ ਦੀ ਲੈਂਥ ਨੂੰ ਕੀ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਏ ਏ ਏ ਆਪਾਂ ਇਹਦੀ ਲੈਂਥ ਕੀ ਆ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਕਿ ਏ ਬੀ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਬੀ ਸੀ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲਸ ਟੂ ਸੀ ਏ ਇਕੁਅਲ ਕਿਹਦੇ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਏ ਦੇ, ਰਾਈਟ ਬੇਟਾ। ਤੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਵੀ ਕੀਤੀ ਆ, ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਲਿਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਆਪਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਕਿ ਏ ਈ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਮੀਡੀਅਨ ਡਰੋਅ ਕੀਤਾ ਆ ਕਿਹਦੇ 'ਤੇ ਬੀ ਸੀ 'ਤੇ। ਹੁਣ ਇਹ ਮੀਡੀਅਨ ਡਰੋਅ ਕਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਨੇ, ਪਰਪੈਂਡੀਕੁਲਰ ਹੈ ਮੀਡੀਅਨ ਹੈ, ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਬਿਕੋਜ਼ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਏ ਈ ਆ ਉਹ ਕੀ ਆ, ਇੱਕ ਮੀਡੀਅਨ ਆ, ਏ ਈ ਆਪਾਂ ਨੇ ਮੀਡੀਅਨ ਡਰੋਅ ਕੀਤਾ, ਤਾਂ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਜਿੰਨਾ ਬੀ ਈ ਆ ਉਨਾ ਕੀ ਹੋਊਗਾ ਸਾਡਾ ਈ ਸੀ, ਬੀ ਈ ਅਤੇ ਈ ਸੀ ਦੋਨੇ ਕੀ ਹੋਣਗੇ ਸੇਮ ਹੋਣਗੇ। ਅਗਰ ਹੁਣ ਬੀ ਈ ਸਾਡਾ ਏ ਆ, ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਈ ਸੀ ਆ ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਆ ਜੂਗਾ, ਏ ਬਾਏ 2। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੀ ਈ ਆ ਇਹ ਵੀ ਕੀ ਆ ਜੂਗਾ, ਏ ਬਾਏ 2, ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਹਦਾ ਹਾਫ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਪਹੁੰਚਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਆਪਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰਨਾ। ਪ੍ਰੂਵ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕਰਨਾ 9AD² ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲਸ ਟੂ 7AB² ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਪਹਿਲੇ ਸਮਝ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇਹੀ ਕਰਕੇ ਗਏ ਕਿ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਉਹ ਦੇਖੀਏ, ਸਾਨੂੰ ਏ ਡੀ ਚਾਹੀਦਾ, ਅਤੇ ਏ ਡੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਰਿਹਾ, ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਅਗਰ ਇਹ 90° ਹੈ ਤਾਂ ਐਟ ਮੀਨਸ ਇੱਧਰ ਵੀ ਕੀ ਹੋਊਗਾ, 90° ਹੋਊਗਾ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਇਸ ਟ੍ਰੀਐਂਗਲ 'ਤੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਾਇਥਾਗੋਰਸ ਥਿਊਰਮ ਕੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਇਨ ਟ੍ਰੀਐਂਗਲ, ਕਿਹੜਾ ਟ੍ਰੀਐਂਗਲ, ਏ ਈ ਡੀ, ਏ ਈ ਡੀ ਟ੍ਰੀਐਂਗਲ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਇੱਧਰ 90°, ਸੋ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਇਹਦੀ ਓਪੋਜ਼ਿਟ ਹਾਈਪੋਟੀਨਿਊਸ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆ ਜੂਗਾ ਏ ਡੀ ਸਕੇਅਰ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲਸ ਟੂ ਏ ਈ ਸਕੇਅਰ ਪਲੱਸ ਕੀ ਆ ਗਿਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਡੀ ਈ ਸਕੇਅਰ, ਕਲੀਅਰ। ਇਹਨੂੰ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਨੰਬਰ 1, ਕਿੱਥੋਂ ਮਿਲਿਆ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਹ, ਬਾਈ ਯੂਜ਼ਿੰਗ ਪਾਇਥਾਗੋਰਸ ਥਿਊਰਮ, ਪਾਇਥਾਗੋਰਸ ਥਿਊਰਮ, ਕਲੀਅਰ ਬੇਟਾ। ਸੋ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਏ ਡੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਹੈਗਾ, ਬਟ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕੀ ਹੈ, ਏ ਬੀ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਿ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਏ ਈ ਅਤੇ ਡੀ ਈ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਕੱਢ ਸਕੀਏ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਡੀ ਈ ਦੀ, ਡੀ ਈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਡੀ ਈ ਇੱਥੇ ਆ ਰਿਹਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਕਲੀਅਰ ਨਾ। ਅਤੇ ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਬੀ ਈ ਨੂੰ ਲਿਖਣਾ ਹੋਵੇ, ਅਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਡੀ ਈ ਚਾਹੀਦਾ ਆ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਬੀ ਈ ਪੂਰਾ ਲਿਖਣਾ ਹੋਵੇ, ਬੀ ਈ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਆਉਂਦਾ, ਬੀ ਡੀ ਅਤੇ ਡੀ ਈ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਪਲੱਸ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਆਜੂਗਾ ਬੀ ਡੀ ਪਲੱਸ ਕੀ ਆਜੂਗਾ ਡੀ ਈ। ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਡੀ ਈ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਅਤੇ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਬੀ ਈ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬੀ ਡੀ ਕੀ ਕਰ ਦਈਏ ਮਾਈਨਸ, ਤਾਂ ਵੈਲਿਊ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਹਦੀ ਆ ਗਈ, ਡੀ ਈ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਆ ਗਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਡੀ ਈ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਸੋ ਬੀ ਈ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਏ ਬਾਏ 2। ਇਹ ਆਪਾਂ ਹੁਣੇ ਕੱਢ ਕੇ ਗਏ ਕਿ ਉਹ ਮੀਡੀਅਨ ਆ, ਤਾਂ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਅਗਰ ਪੂਰੀ ਲੈਂਥ ਏ ਆ, ਤਾਂ ਬੀ ਈ ਕਿੰਨਾ ਆਜੂਗਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਏ ਬਾਏ 2 ਦੇ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵੈਲਿਊ ਕਿਹਦੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਬੀ ਡੀ ਦੀ, ਅਤੇ ਬੀ ਡੀ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਆ, ਬੀ ਡੀ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕੀ ਆ, 1/3 ਆਫ ਬੀ ਸੀ। ਹੁਣ ਅਗਰ ਬੀ ਸੀ ਆ, ਤਾਂ ਬੀ ਸੀ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਆਪਾਂ ਕੀ ਮੰਨ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਏ, ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਇਹ 1/3 ਹੋਊਗਾ ਕਿਹਦਾ, ਏ ਦਾ, ਕਲੀਅਰ ਨਾ। ਸੋ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਕੀ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, 1/3 ਆਫ ਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੀ ਸੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਮੰਨ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਏ, ਇਕੁਅਲ ਕੀ ਆ ਗਿਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਡੀ ਈ। ਐਲਸੀਅਮ ਲਵਾਂਗੇ, 6 ਆ ਜੂਗਾ ਐਲਸੀਅਮ,
3a माइनस 2a इज इक्वल टू की आ गया अपने को de, यानी कि de दी वैल्यू साढ़े को आ गई a बाय 6। क्लीयर, इनू आप इतने पुट कर लवेंगे बाद च, बट हाले सानू ए ई दी वैल्यू भी जी चाहिए आ। हुण देखो ए ई इत्थे आ रहा अपने को, राइट, सानू ए ई दी वैल्यू चाहिए आ। हुण देखो ए एक राइट एंगल ट्रैंगल बन रहा, क्योंकि अगर असं इनू लवेंगे तो साडा फायदा नहीं होना, ना सानू डी ई पता ना सानू ए डी पता, है ना। असी ए ई दी वैल्यू निकालनी है, सो आप ए ई सी ट्रैंगल यूज़ करांगे ताकि सानू हाइपोटेनस भी पता, बेस भी पता, तो परपेंडिकुलर आप पता कर लेंगे। सो इन ट्रैंगल ए ई सी आपां नूं पता है कि ए सी स्केयर इक्वल कि आऊगा बेटा जी ए ई स्केयर प्लस ई सी स्केयर। हुण ए सी किन्ना साडे कोल, ए स्केयर, ए ई किन्ना आपां ने पता करना, ई सी किन्ना साडे कोल, ए बाय टू द स्केयर। गल समझ रहे हो, ठीक है। सो ये कित्थों मिलिया सानू, बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम। ए स्केयर एज इट आ गया, ए इधर प्लस हो रही, टर्म इधर आके की होजूगा माइनस, ए द स्केयर ए स्केयर, तो टू द स्केयर करांगे की आजूगा फोर ए ई स्केयर। एलसीएम लवेंगे बेटा जी की आ गया साढ़े को फोर ए स्केयर माइनस थ्री ए स्केयर इज इक्वल टू आ गया अपने को ए ई स्केयर। फोर माइनस थ्री की आ गया वन, यानी कि ए स्केयर ओवर की आ गया फोर। ए वैल्यू कि आ गई ई स्केयर की। हूँ आप करा ए ई तो डी ई की वैल्यू की कर देवे, पुट कर देवे, इनू दे देने नंबर टू, इनू दे देने नंबर थ्री। क्लीयर, सो हूँ आप नंबर वन लें। नंबर वन साडा सीगा ए डी स्केयर इज इक्वल्स टू ए ई स्केयर प्लस डी ई स्केयर। तो हूँ आप लैके चलते हैं फ्रॉम टू एंड थ्री। दो ते तीन तो आपको की पता चलता है, ए डी स्केयर तो एज इट ही आ, ए ई दी वैल्यू की आ ए स्केयर ओवर फोर, प्लस डी ई दी वैल्यू किनी आ ए बाय सिक्स। स्केयर करांगे ए बन गया ए स्केयर बाय फोर, इधर बन गया ए स्केयर ओवर थर्टी सिक्स। हूँ 36 ते 4 का एलसीएम लवेंगे तो की बन जूगा अपने को 36 ही आजूगा एलसीएम। डिवाइड करांगे 4 दे नाल 9, यानी कि 9 ए स्केयर प्लस के आजूगा ए स्केयर। ठीक है बेटा जी, सॉल्व करते हैं की आ गया साढ़े को ए डी स्केयर इज इक्वल टू 9 प्लस 1 की आ गया अपने को 10, 10 ए स्केयर ओवर 36। इनू कैंसल कर दें, आप कैंसल करांगे तो अपने कोल आजूगा 9 तो आजूगा बट 7 नहीं आना, सो दैट मीनस कितने गड़बड़ की आप, है ना। देखो डी ई दी वैल्यू इधर आ गई, इधर ई ई दी वैल्यू, एलसीएम लवेंगे, ओ मिल गई मिस्टेक, एलसीएम लवेंगे 4, तो इतने की है 1, 4 नूं 4 नाल डिवाइड करेंगे की आजूगा अपने को 1 ही आना। सो बेटा ध्यान रखियो जो भी कैलकुलेशन करते हैं, सो अपने को वैल्यू आई ए ई दी 4 माइनस 1 3 ए स्केयर ओवर 4। सो इतें भी आप करेंगे वैल्यू ए डी स्केयर कि इक्वल आजूगा 3 ए स्केयर। सो इतें भी 3 आ गया, तो इतने जो मल्टीप्लाई करेंगे 3 × 9 दैट इज़ 9 × 3 = 27। इतने एक स्टैप कर देने आप 27 ए स्केयर प्लस की आ गया ए स्केयर ओवर 36, 27 प्लस 1 की आ गया साढ़े को 28। हूँ इनू आप कैंसल करते हैं, कि टेबल से कैंसल कर दिए, 7 के टेबल से नहीं, 9 के टेबल से, 4 के टेबल से कैंसल कर देने, 4 9s = 36 ते 4 7s = 28, क्योंकि आपानू यही चाहिए। क्रॉस मल्टीप्लाई करांगे की आ गया साढ़े को 9 ए डी स्केयर इज इक्वल्स टू 7 ए स्केयर। हूँ ए स्केयर सानू की चाहिए सी प्रूफ दे विच, ए बी, दैट मीनस ए की वैल्यू की आ सारे की सेम आ, ए बी बी सी सी ए सब की जगह पर ए लिख सकते हैं। सो आपां की करांगे ए की वैल्यू की लिख देवांगे आपां लोग 7 ए बी स्केयर, क्योंकि ए बी की वैल्यू की आ ए आ। ठीक है बेटा, सो कैलकुलेशन ध्यान रखियो, सॉरी बेटा जिथे मिसटेक हो गई